मैच से पहले पराठा खाकर खराटा मारते हुए। अले ले थेपले की खुशबू, मजा आ गयो। किधर है? रॉन्ग एड्रेस। ये खुशबू तो नाक में डाउनलोड हो गई है। ये किधर है, किधर है? ये थेपला ढोकला। ओहो, ये तो चंपा का फूल है। ये तो खुद चंपा है। मंकी पवेलियन की सीढ़ी चढ़ते हुए शायद मैच से पहले दही हंडी फोड़ी जाएगी। अच्छा खंबा बहन बताओ, कौन से ड्राइवर के पास लाइसेंस नहीं होता है? नहीं पता। ये इतना भी नहीं पता डॉट लाई स्क्रू ड्राइवर के पास। अगर मेरी नाक जुकाम से खतरनाक नहीं बनती तो मैं झट से ढूंढ लेता। ये मिल गयो पॉल्यूशन का सॉल्यूशन। ओए काके, ਅਸੀਂ ਪੀ ਰਹੇ थे लस्सी, क्यों खींच रहे हो तुसी?